तो हेलो गाइस, हमारे योगेश भाई आ चुके हैं। इनसे हम कुछ क्वेश्चन करेंगे। तो ये बोलेंगे हम माइक टेस्ट कर रहे हैं, तो माइक में कैसी आवाज आएगी, तो वही आज रिकॉर्ड करने वाले हैं। तो ये कुछ बोलते हैं तो इनका मतलब क्या आवाज आता है, मेरा क्या आवाज आता है, हम पास में से बोल रहे हैं। गाना गाना जिसकी गारंटी माने ना मानी। तो गाइस ये जन्म मना कर रहे हैं, पर क्या ही बोलो, हम अभी आ चुके हैं हम माइक के साथ। अभी हम माइक ले आए तो देखते हैं कैसी आवाज आती है, हमारी क्लियरिटी मतलब। तो जो वही चेक करते हैं। तो बाकी हमने कॉलर से चेक किया तो बढ़िया आवाज आ रही थी, और अभी से देखेंगे मतलब कैसी आवाज आती है। तो चलो देखते हैं।